हेलो फ्रेंड, आज मेरे पास एक एलईडी लाइट है। मैं इसको रिपेयरिंग करके दिखाऊंगा। ये खराब एलईडी बल्ब है। मैं ये एलईडी बल्ब खुल के दिखा आप लोगों को। मेरे पास अभी सेल्फ स्टिक नहीं है, स्टैंड नहीं है मेरा। इसके लिए मैं एक हाथों से मोबाइल पकड़ रहा हूँ और एक हाथों से एलईडी लाइट पकड़ रहा हूँ। देखो, इसको मैं चेक करके दिखाऊंगा। इसको मैं खोल के दिखाऊंगा। वेट करो। तो मेरे पास मीटर भी है, मल्टीमीटर भी है मेरे पास। मैं ओपन मल्टीमीटर को ऐसे इसको मैं एलईडी बल्ब खराब होना अच्छी है। मैं इसको चेक करने के लिए मैं यहाँ पर इसको मीटर को यहाँ पर अभी मैं इसको चेक कर दिखाऊंगा। फ्रेंड्स, मैं इसको खोल दिया, सभी पार्ट में खोल दिया। अभी मैं इसको टेस्ट करके दिखाऊंगा। देखो, ये बहुत कम जल रहा है। इसको मैं मल्टीमीटर से चेक करूँ। ये एलईडी बल्ब बाकी सभी पार्ट ठीक है, लेकिन इसका एलईडी बल्ब खराब है। इसको मैं खोल लेता हूँ। खोल दिया। अभी ये एलईडी बल्ब लगा दूंगा यहाँ पर। फैन में एलईडी बल्ब, ये खराब एलईडी बल्ब को मैं चेंज कर दिया। अभी आप लोगों को मैं इसको जला कर दिखाऊं। फ्रेंड्स, मेरा वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा ना बुरा लगा, लाइक करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो। ओके, बाय बाय।